नमस्ते दोस्तों, मैं अश्विनी कुमार सरकार और आप देख रहे हैं टेक्निकल रास्ता। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ लेनोवो कंपनी का एक ऑल इन वन डेस्कटॉप पीसी जिसका मॉडल है C200 लेनोवो C200। ये C सीरीज का पीसी है। ये एक्चुअली एटम प्रोसेसर के साथ आता है जो क्वाड कोर प्रोसेसर है और 2 GB रैम के साथ आता है। इसी पीसी को आज मैं रैम अपग्रेडेशन करूंगा। तो कैसे अपग्रेडेशन करता है मैं वही आपको आज दिखाने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले स्टैंड है इसका जो बैक साइड से अटैच किया हुआ है, इसको पहले खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए आपको एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर लेना पड़ेगा और साथ में आपको एक स्टार स्क्रू ड्राइवर चाहिए जो ऐसा दिखता है, या तो ये वाला भी यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्टैंड को डी अटैच करते हैं इसका साथ। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखिए छोटा सा एक नोच का जैसा दिया हुआ है, इसको निकालना पड़ेगा। ये स्टिकर है एक्चुअली, ये निकल गया है। इसको मैं यहीं पे चिपका के रखता हूँ फिलहाल के लिए। अभी देखिए यहाँ पे जो स्क्रू है वो दिखने लगा है, तो स्क्रू को आप यहाँ से खोलना पड़ेगा। खोल देता हूँ। दूसरा वाला स्क्रू भी मैंने खोल दिया है। अभी ये इसको थोड़ा खींच दीजिए, ये निकल जाएगा। ये देखिए, ये जो पीछे का बैक साइड है ये निकल गया है। अभी स्टैंड खोलने के बाद आपका पीछे USB टाइप में जो भी सामान लगा हुआ है, जो भी USB डोंगल लगा हुआ है, इसको खोल दीजिए। उसके बाद ये जो कवर है इसको आपको ऊपर में खींचना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको नोजेस वाला भी काम में आ जाएगा। मैं दिखाता हूँ कैसे खुलता है। पहले आप इसको यहाँ पे थोड़ा सा होल जैसे मिलेगा, इसको आप होल को ऐसे करके पकड़ लीजिए। फिर थोड़ा सा आगे जाके फिर से एक होल को थोड़ा दबाइए। अगर 2 स्क्रू ड्राइवर हो तो वो बहुत अच्छा है। अब इस कोने से भी जा सकता है, तो इसी कोने से जाता हूँ। इस कोने में भी एक नीचे की तरफ भी है, इस कोने में खोल दिया। अभी इस कोने को खोलना पड़ेगा। ये निकल गया। ये 2 कोने को खोल देने से पूरा निकल जाएगा। ये देखिए निकल गया। अभी ये पीछे का तरफ ये जो है ये इसका अंदर में बैठ जाता है। इस मेटल बार को जिस स्क्रू से यहाँ पे अटैच किया गया है वो सब स्क्रू यहाँ से खोल दीजिए। तो इस तरफ दोनों खोल दिया, इस तरफ दोनों खोल दिया। इस तरफ दोनों 2 रहेगा, इसको भी खोलना पड़ेगा। सारा स्क्रू निकल गया। अभी इसको पकड़ के थोड़ा खींच दीजिए ऊपर तक। निकल गया। अभी इसमें देखिए 2 स्लॉट दिया हुआ है रैम का। एक स्लॉट ऑलरेडी लगा हुआ है, इसमें 2 GB रैम लगा हुआ है। मेरे पास और एक रैम है जो DDR3 रैम है, लो वोल्टेज वाला। तो इसको आप नोजेस को मिला लीजिए, बीच में जो काट दिया हुआ है मिला के ऐसे 45 एंगल में इसको अंदर डाल दीजिए। अंदर डालते ही आप इसको, अगर अंदर नहीं गया तो आप उसको प्रेस मत कीजिए जब तक नहीं जाता है। ये देखिए मैं फिर से निकाल के दिखाता हूँ। ये जो ब्रश का पॉइंट है, ये पॉइंट इसके अंदर में चला जाना चाहिए। जैसे भी हो इसको आप 45 एंगल में इसको नीचे की तरफ प्रेस कर दीजिए। उसके बाद अब इसको नीचे की तरफ प्रेस कर दीजिए। ये बैठ गया। तो दोनों रैम बैठा हुआ है। अभी बस इसको फिर से लगाना है। तो फिर से इसको बिठा दीजिए, सेम पोजीशन में बिठा दीजिए तो बैठ जाएगा। तो अगर आपके पास ऐसा स्क्रू ड्राइवर है जो मैग्नेटाइज है तो आपको सुविधा होगा। स्क्रू मैंने सारे लगा दिए। अब इसको ऐसे जस्ट ऐसे करके बिठा दीजिए। अभी इसको मैं ऐसे करके स्ट्रेट ले लीजिए और स्ट्रेट ये दोनों में और ये दोनों में आपको प्रेस करना है, क्योंकि यहाँ पे एक है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ये चारों जगह में हमें प्रेस करना है। देख लीजिए, ये होल वगैरह मिला लीजिए, सब सही तरह से बैठा है कि नहीं। उसके बाद आप प्रेस कर दीजिए। एक यहाँ पे 2 हो गया, यहाँ पे 3, यहाँ पे 4, बस बैठ गया। अभी आपको क्या करना है, फिर से आपको स्टैंड जो है इसको आपको अटैच करना है। अभी स्क्रू आप वापस सेम जगह में अटैच हो जाएगा। स्टिकर को फिर से एक जगह में स्क्रू को ऊपर में लगा दीजिए। बस लगा दिया, ये रेडी हो गया। चलिए इसको चला कर दिखाता है ये अडेप्टर। चलिए ये ऑन हो गया। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जिसने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।